सो हाय गाइस। तो गाइस यार, आप सभी ने कभी ना कभी तो अनार बम, चक्री बम या फिर रॉकेट ये सब तो जलाया होगा। बट क्या होगा अगर मैं कहूँ आप ये तीनों बम एक ही पटाखे से बना सकते हैं? जी हाँ, सही सुना आपने। आप ये तीनों सिर्फ इसी पटाखे से बना सकते हैं, जो कि है बिजली बम। ठीक, और इस बिजली बम को हमारे यहाँ बिजली बम कहते हैं। आपके यहाँ क्या कहते हैं ये प्लीज कमेंट में लिख कर जाना। कुछ लोग तो इसे मुर्गा बम या फिर मिर्ची बम भी कहते हैं। तो प्लीज गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, स्टेप बाय स्टेप मैं पूरा बताऊंगा कि कैसे ये अनार, चक्री और रॉकेट बनेगा। तो चलिए चलते हैं।